प्यारे साथियों, आज मैं आपके साथ स्नोरिंग, जिसको खराटे लेने बोलते हैं, उसके बारे में बात करूँगा। ये एक नॉइज़ी वाइब्रेशन है टिश्यूज़ की। सोने के वक़्त जो कि थ्रोट से आती है, गले से आती है। जब आदमी सोया होता है तो एक आवाज़ सी आती है जिसको स्नोरिंग बोलते हैं। ये बड़ा एक आम बात है और इसकी कोई नुकसान नहीं होते, जल्दी इसके कोई नुकसान नहीं होता। और यदि ये रोज़ रोज़ हो और इस लाउड होता जाए, मतलब ज़्यादा बढ़ता जाए, फिर ये कई बार ये शो होता है कि जैसे ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसको कि हम OSA भी बोलते हैं, उसकी एक निशानी हो सकती है। इसमें जो कि सांस है जो रिपीटेडली चलता और बंद होता है, ऐसे होता है, स्टॉप्स एंड स्टार्ट्स। तो ये एक थोड़ी सी सोचने वाली बात हो जाती है, जिसमें स्लीप एपनिया भी हो जाता है। तो इसके कारण क्या हो सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। स्लीपिंग ऑन योर बैक, यदि आप अपने बैक पे सोते हैं तो ये काम कारण होता है। ओवरवेट हो, यदि आपका वेट ज़्यादा है या आप ओबीज हैं तो ये भी एक कारण हो सकता है। यदि आपका नेज़ल कंजेशन है, नाक में कंजेशन है, एक कोल्ड एलर्जी की वजह से, तो भी ये कारण हो सकता है। और साइनसाइटिस में भी तो ये आम हो ही जाता है। यदि आप सोने के वक्त सेडेटिव पिल या अल्कोहल यूज़ करते हैं तो भी ये स्नोरिंग हो जाती है। स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट पीते हैं, यदि आपके टॉन्सिल बढ़े हुए हैं, और एक बड़ी जो कॉमन बात है, इंक्रीजिंग एज, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो ये स्नोरिंग भी बढ़ जाती है। तो स्नोरिंग को कम कैसे किया जाएगा ये मैं आपको बताऊंगा। एक तो अपने साइड पे सोइए, बैक साइड पे ना सोइए। यदि अपनी साइड पे सोएंगे तो फिर ये स्नोरिंग कम होगी। यदि आप ओवरवेट हैं तो अपना वेट लूज़ कीजिए, उससे भी ये कम हो जाएगा। बाकी यदि आप स्लीपिंग पिल्स और अल्कोहल रात के सोने वक्त लेते हैं, उसको छोड़ दीजिए तो ये कम हो जाएगा। यदि नेज़ल ब्लॉकेज है, उसको सेलाइन नेज़ल गार्गल्स डालिए तो ये ठीक हो जाएगा, काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। पर एक रेगुलर स्लीप रखिए। जो रेगुलर स्लीप नहीं ना होती, एक टाइम निश्चित कर लीजिए कि हमने इतने वक्त सोना है, उतने वक्त सो जाओ, तो फिर ये प्रॉब्लम कम होती है। शेड्यूल्ड मतलब स्लीप कीजिए। स्मोकिंग और अल्कोहल को बिल्कुल बंद कर दीजिए या कम कर दीजिए, फिर ये प्रॉब्लम अपने आप में कम हो जाएगी। यदि सांस रुकता है, पॉज होता है, चोक होता है और इसमें हेडेक भी होती है, हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है और साथ लगती कई प्रॉब्लम्स और हो जाती हैं, तो फिर ये सांस लेने वाली जो स्नोरिंग वाली प्रॉब्लम है, जो बढ़ जाती है। इसमें आदमी को तो खतरा होता ही है जो स्नोरिंग कर रहा है। जो साथ सोते हैं उनको तो नींदर ही नहीं आती, या कई बार साथ वाले कमरे में भी नींदर नहीं आती किसी को। तो है तो ये प्रॉब्लम वाली बात। तो फिर आप मेडिकल स्पेशलिस्ट को कंसल्ट कीजिए, क्योंकि कई कारण और जैसे BP, डायबिटीज़ और वेट इंक्रीज़ और हाइपरथायराइडिज्म, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जिनसे मतलब फिर वो इसको कंसल्ट करेंगे कि क्या बात है जिसकी वजह से आपको स्नोरिंग हो रही है और अब स्लीप एपनिया भी होना शुरू हो गया। तो फिर वो प्रॉपर आपको मेडिसिन और प्रॉपर गाइड करेंगे आपको। तो प्लीज़ आप फिर मेडिकल स्पेशलिस्ट को चेक करा लीजिए। मैं आपके लिए मंगल कामना करता हूँ और आप आज कीजिए मेरी